गर्मी से परेशान एक मेहनती किसान और उसका समझदार तोता ठंडी जगह की तलाश में निकलते हैं। घूमते घूमते उन्हें एक अनोखा ख्याल आता है, क्यों ना बर्फ का घर बनाया जाए। दोनों मिलकर मेहनत से पहाड़ों से बर्फ लाते हैं और मिलकर एक छोटा सा सुंदर बर्फ का घर बनाते हैं। अंदर जाते ही ठंडी हवा से उन्हें राहत मिलती है। एक दिन गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और बर्फ के घर को पिघला देती है। किसान और तोता फिर से परेशान हो जाते हैं और तोता रोने लगता, क्योंकि तोता को फिर से किसी ने लायक नहीं किया।